इसमें जो प्ले है मैं आपको वो नोटिस कराता हूँ, ये देख सकते हैं आप, ये है फ्री प्ले। इसको हम क्लच प्रेस करते हैं और गियर शिफ्ट किया, देख सकते हैं पहला गियर लग ही नहीं रहा, ये लगा जाके जोर से, इतनी जोर रिवर्स गियर लगता ही नहीं है। ये इधर से भी आ रहा है बढ़िया करके सेंटर, इधर से भी आ रहा है। हाँ भाई वही प्ले करो, होगी ना, देखो बिल्कुल ही प्ले नहीं है इसमें, और बिल्कुल एंड बढ़िया करके जंप कर रहा है, ये देखो, ये देख सकते हैं बिल्कुल हल्की ऐसी प्ले है जो एक मूव करने के लिए होती है। अगर और अब मैं गियर लगाता हूँ फर्स्ट गियर, आप देख सकते हैं एक उंगली से गियर लग रहा है, बिल्कुल बढ़िया।